मेरे एक्वेरियम की एक फिश मर गई है जो एक्वेरियम को क्लीन रखती थी। उस फिश को कहते हैं क्लीनर फिश। अब वो फिश मुझे दोबारा लानी पड़ेगी ताकि मेरा एक्वेरियम क्लीन रहे। तो बिना देरी करे न्यू फिश लाने चलते हैं। मैं पहुंच गई फिशेस की दुकान पे। यहाँ पे बहुत सारी फिशेस थी अलग अलग तरह की। मेरा मन तो कर रहा था मैं सारी फिशेस घर ले जाऊं। ये फिशेस तो बहुत तेज तेज भाग रही थी मुझे देखकर, और तभी मुझे वो वाली फिश नजर आ गई जो मुझे चाहिए थी। मैंने भैया को बोला कि मुझे यही फिश चाहिए और तुरंत भैया ने मुझे 2 फिशेस पैक करके दे दी और मैं इन्हें जल्दी से घर लेकर आ गई और कुछ देर